नमस्कार, मैं इंदौर से नाड़ी वैद्य पुष्पा श्रीवास्तव आपका स्वागत करती हूँ। वनस्पतियों की श्रृंखला में मैं आज आपको एक दिव्य औषधि से परिचय कराना चाहती हूँ। आप सोचते हैं मैं हर औषधियों को दिव्य क्यों बोलती हूँ? ये दिव्य इसलिए है कि पहले ज़माने में कुछ वनस्पतियों को मिलाकर स्वर्ण की निर्माण किया जाता था। आपने भी सुने ही होंगे अपने बड़े बूढ़ों से कि वो सोना बनाना जानता था। लेकिन अब तो खैर ये सब चीज़ें बकवास है, लेकिन हाँ, इसका उल्लेख है, पारा बांधने के भी काम आती है और बहुत दिव्य औषधि है। हम इसके दिव्य गुणों को भूल जाते हैं। दरअसल कोई बताने वाला ही नहीं बचा है औषधियों के उपयोग को। जो थे वो केवल अपनी बढ़ाई के लिए किसी को बतलाया नहीं उन्होंने। आज मैं आपको ये वनस्पति से परिचय कराती हूँ। आपने अपने घर के आंगन में कहीं ना कहीं अपने जीवन में इस वनस्पति को देखे होंगे, जरूर देखे होंगे। आप भारत में कहीं पर भी रहिए, ये सब दूर मिलती है। इसको दूधी नाम से जाना जाता है। दूधी इसलिए बोलते हैं कि इसको तोड़ने से इसमें से छोटा दूध निकलता है, कुछ बूंद ऐसा दूध। बचपन में बच्चे लोग खेलते भी थे, इसमें से दूध निकलता है। इसका आयुर्वेद नाम है छोटी नागा अर्जुनी। अब आप देखिए, नागा अर्जुन हमारे बहुत बड़े वैद्य हो गए हैं, बहुत अनुभवी वैद्य थे, ऋषि मुनि हमारे। तो उन्होंने इसका प्रयोग जी भर के किए। और मैं भी वैद्य हूँ और कई सालों से मैं हमेशा बोलती हूँ कि मेरा जन्म ही आयुर्वेद में हुआ। पिताजी भी वैद्य थे और आंखें मेरी आयुर्वेद में ही खुली। बचपन से इसका प्रयोग कर रही हूँ। लोग इसको खाने से डरते हैं, कह रहे इसमें दूध निकलता है। मतलब एक हवा बना के रखे हैं वनस्पतियों को। अब इसको निडर होकर खाइए और किस किस को खाना चाहिए, किसे नहीं खाना चाहिए। अव्वल तो इसके फायदे ये है कि ये जिनके गर्भ नहीं रुकते हैं, गर्भ गिर जाते हैं, गर्भ अवस्था के लिए, गर्भ धारण करने के लिए ये औषधि दिव्य है। कफ, सर्दी, जुखाम, प्रमेह, व्रीवर्धक। मैं उन पुरुषों को ये वीडियो संबोधित करना चाहती हूँ जिनके व्रीय गर्म होता है और शीघ्र डिस्चार्ज हो जाते हैं, जलन मचती है, कई बार महिलाओं को भी जलन मचती है। रामबाण है, हल्की सी गर्म जरूर है, लेकिन इसके औषधीय गुण इतने अचूक है। मूत्र का जैसे प्रमेह मैंने बताई कि 20-22 प्रकार के प्रमेह होते हैं। तो जो एक सैन्य प्रमेह होता है, मतलब बूंद बूंद पेशाब गिरना, जलन होना, उस प्रमेह तो में ये रामबाण काम करती है। इसको आप लाइए, सुखाइए, इसका बारीक चूर्ण बनाइए और उन लोगों को लीजिए जिनको बार बार गर्भपात हो जाता है या गर्भ की इच्छा रखती है जो महिलाएं, वो इसका सेवन करें। पुरुष इसका सेवन